बचाओ, कहते हेल्प मांगने जा रहे गाँव वालों से ताकि हमको बचा रहे। हमको कुछ लोग दिखे थे, उनके पास गाड़ी भी है, हमको निकालने क्या पता। गाड़ी धंसती जा रही है, अंदर धंसती जा रही है। और वो दोनों गए अब हेल्प के लिए, मैं यहाँ अकेला हूँ गाड़ी के अंदर। कोई हाथी वाथी कोई आ गया यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी भाई। एक गाड़ी और लानी चाहिए थी अगर ये फंस जाती तो निकालने के लिए ना। गाइस पानी मेरे पैर डूबने लग गए, देखो पूरा पैडल तक आ चुका पानी। अगर थोड़ी देर और हुई तो पूरे डूब जाएगा, यहाँ तक पानी आ जाएगा भाई, गाड़ी चल ही नहीं पाएगी भाई। मुझे लग रहा है कुछ ना कुछ तो होने वाला है आज। गाइस अब तो पानी और ऊपर आ गया, देखो पूरा पीछे तक चला गया, इवन इसके अंदर भर गया देखो।